अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम है। बेहतरीन मशीन जो होती है वो कभी भी मसला नहीं करती है, लेकिन ये मशीनरी है, इसमें कभी कभार मसले आ जाते हैं, प्रॉब्लम आती है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉप के हवाले से है। अगर आपकी मशीन चलती है, कभी लेफ़्ट साइड पे टॉप करती है, कभी राइट साइड पे टॉप करती है, एक साइड का जो है काज वो सही कर जाती है, दूसरी साइड का काज मिसिंग कर देती है। जिस तरह ये देख सकते हैं, ये काज है, एक साइड का ठीक किया हुआ, दूसरी साइड का नहीं करती है, या हाफ कर देती है, बीच बीच में टॉप छोड़ती है। तो ये प्रॉब्लम आज की वीडियो में मैं आपको क्लियर करूँगा। आपकी मशीन में ये मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा प्रॉपर तौर पे। सबसे पहले जो चीज़ चेक करने वाली है वो आपने देखना है कि आपकी मशीन का धागा किसी दुशाहे के अंदर से बाहर तो नहीं है, गाइड के अंदर से बाहर नहीं है। ये चलते चलते कहीं से बाहर निकल जाए तो धागा लूज़ होने की वजह से भी टॉप आ जाता है, नीचे ख़राबी कर जाती है, फिर वो बबलिंग हो जाता है, टांका ख़राब हो जाता है। उसके बाद सबसे पहले आपने चेक करना है इसकी नीडल को। सुई अगर ख़राब है तो सुई को चेंज करना है। ये देख सकते हैं धागा तोड़ भी रही है, तो यही चीज़ें आपने चेक करनी है। यहाँ से ये इसकी नोक देख सकते हैं, ये नाखून के सामने से ये देखें ये ख़राब है। हो सकता है ये सुई टेढ़ी हो गई हो, जिसकी वजह से ये टॉप कर रही है। फिर हमने सुई को नया लगा देना है, और सुई हमेशा सीधी लगानी चाहिए, जिस तरह ये लगी हुई है आपके सामने सीधा सुराख होना चाहिए। ठीक है, फुल ऊपर लगाएं, सुई पूरी लगी होनी चाहिए। उसके बाद आपने क्या करना है कि मशीन को सुई को नीचे ले जाना है। ये देखें, अभी हमने सुई को नीचे किया है, तो ये लेफ़्ट साइड पे इस वक्त है, मतलब कि हम इसके व्हील को घुमाएंगे तो ये देखें ये लेफ़्ट साइड पे खड़ी हुई है, जिस तरफ से काज स्टार्ट होता है। हमने इस तरफ से टाइमिंग नहीं करनी है इसकी, हमने ले जाना है इसको घुमा के दूसरी साइड पे, राइट साइड पे। ये देखें ये सुई दूसरी साइड पे आ गई, अभी बैक पिछली तरफ आ रहा है काज, तो सुई को हम उठाएंगे, बिल्कुल राइट साइड पे कर देंगे। ये देखें बिल्कुल राइट साइड पे आ गई है। ये नीडल प्लेट के अंदर देख सकते हैं पूरी नीडल प्लेट इधर खाली है, ये इस तरफ आ गई है। ये बेस्ट पोजीशन है इसकी टाइमिंग करने की। अभी हम काज मशीन को उल्टा करेंगे, बेल्ट उतार लेना है आपने और मशीन को उल्टा करना है। ये हमने मशीन को उल्टा दिया है। यहाँ से हमारे पास दो चीज़ें होती हैं, एक तो शटल टेक होती है, दो स्क्रू लगे होते हैं यहाँ पर, दो स्क्रू खोल के आपको शटल टेक उतारनी पड़ेगी। फिर इसकी टाइमिंग देखनी है आपने कि शटल की टाइमिंग क्या कर रही है। ये देख सकते हैं यहाँ से ये टाइमिंग इस तरह होती है। ये अभी शटल की ये जो ऊपर वाली पतरी है ये आपको वाज़े तौर पे नज़र नहीं आ रही है। अगर धागा फंस जाता है आपके शटल की नोक के अंदर तो भी मतलब कि आपने यही काम करना है। इस तरफ से आपने देखना है, यहाँ पर ये देखें ये सुई जो है वो और शटल की नोक के अंदर थोड़ा सा गैप होना चाहिए, क्योंकि सुई साथ में टकराएगी शटल की नोक के तो ज़ाहिर बात है टाइमिंग नोक ख़राब हो जाएगी। यहाँ पर दो स्क्रू दिए गए हैं, एक ये और एक ये दोनों स्क्रू आपने ढीले करने हैं। पहले वाले जो हैं ये पहले वाले, ये देख सकते हैं ये पहले वाले जो स्क्रू हैं ये ढीले करने हैं, पीछे वाले नहीं खोलने, क्योंकि आप पहली दफ़ा टाइमिंग करने वाले हैं तो आपको वो आगे पीछे हो सकता है इशू। लिहाजा आप शटल फिक्स जहाँ पे होता है वहीं से उठाएं उसको और वापस वहीं पे लगाएं, ज़्यादा आपको घूमना नहीं पड़ेगा। ये हमने शटल उतार ली है, ठीक है। अभी ये खोला हुआ शटल मैं इसके साथ लगाऊंगा ताकि आपको प्रॉपर तौर पे नज़र आ सके। ये देखें ये हमने शटल इधर लगाया है। अभी हम सुई को नीचे करते हैं। ये सुई देख सकते हैं हमारी बिल्कुल राइट साइड पे है, यहाँ से हमने टाइमिंग उठानी है। ये बिल्कुल नीचे की तरफ जब आ गई है सुई फुल नीचे आ गई, अभी ऊपर जाने वाली है। ये देखें ऊपर जा रही है,
तो हमने इसकी टाइमिंग नोक सुराख से बिल्कुल ऊपर करनी है। यहाँ से ये बेस्ट पोजीशन है इसकी, ये देखें, ये वाली पोजीशन बेस्ट पोजीशन है। इससे ज़्यादा नीचे नहीं रखना आपने, जैसे कि आपने इधर सुराख के बिल्कुल सामने रख दें, बाज़ कात सुराख के सामने नहीं रखना है, सुराख के बिल्कुल ऊपर ढलवानदार जगह से वहाँ से आपने इसका टांका उठाना है। कोई भी काज मशीन है, चाहे वो 781 है चाहे वो 761 है, दोनों का एक ही तरीके से टाइमिंग होनी है। ठीक है, ये याद लाजमी रखना है कि आपने इसके जो साइड है ये राइट साइड पे सुई लेके जानी है। 61 वाली जो है वो लेफ़्ट साइड पे ले जानी है और 81 वाली जो राइट साइड पे लेके आ जानी है। ठीक है, इसके बाद आपने टाइमिंग करनी है। यहाँ से आपने ये देख लेना है ये चीज़ कि इधर से गुज़रे, ये देख लें, और इस तरफ से भी आपने ये नोट करना है कि सुई के और इसके शटल की नोक के दरमियान जो फासला है वो ना हो, बिल्कुल बाल बराबर फासला हो। ये देख सकते हैं, सुई टकराए भी ना और दूर भी ना हो। अगर इस तरह की टाइमिंग आप करते हैं, ये देखें, तो फिर टांका आपका 90% जो है वो काज वो ठीक करेगी, टाप नहीं करेगी। अगर धागा तोड़ रही है बार बार, तो आपने एक और चीज़ भी चेक करनी है, शटल की जो नोक होती है, ये देख सकते हैं, ये नोक ये इस तरह मोटी हो जाए तो ज़ाहिरी बात है ये धागा तोड़ेगी बार बार। ये मोटी होगी तो बार बार धागा तोड़ेगी, ख़राबी करेगी। नोक बारीक होनी चाहिए, जिस तरह ये हमारा ओरिजिनल जो इसमें शटल लगा हुआ है उसकी नोक है, बिल्कुल बारीक है, सामने से देख सकते हैं, बिल्कुल बारीक। तो ये जब अच्छी नोक होगी, आगे से मुड़ी हुई नहीं होगी, तो ये टाप भी नहीं करेगी, धागा भी नहीं तोड़ेगी और बेहतरीन चलेगी। इसी तरह अगर इसकी आप टेंशन पोस्ट की वीडियो देखना चाहते हैं कि टेंशन पोस्ट टाइम पे लूज़ हो, टाइम पे इसका वो क्या टाइमिंग है, क्या तरीकाकार है, उसकी वीडियो भी हमने यूट्यूब पे लगाई है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। अगर आपकी मशीन टॉप कर रही है तो इसी तरह आप टाइमिंग कर लें, आपकी मशीन टॉप नहीं करेगी कभी भी। अगर आपकी मशीन का जो शटल है वो ख़राब हो गया है तो आपने नया डालना है, वाई का डाल लें, YZP का डाल लें, YND का डाल लें, या T का शटल डाल लें, दोनों का डाल लें। ठीक है, ये इसके अंदर प्ले आ जाती है, ये गैप होता है शटल के अंदर, प्ले आ जाती है, जिसकी वजह से शटल ख़राब हो जाता है। ये कौली के अंदर प्ले आ जाए तो बार बार इसके कौली के अंदर धागा फंस जाता है, तो बार बार शटल खोलो, उसको चेंज करो। अगर धागा बार बार फंस रहा है, आप टाइट करके चला के चेक कर लें, ऊपर से धागा थोड़ा सा टाइट रख के चलाएँ। अगर फिर भी नहीं वो इशू जा रहा तो आपको शटल चेंज करना पड़ेगा। वीडियो को लाइक करें, जो मेरा दोस्त नया है चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन के बटन को दबा दे। अल्लाह हाफिज़।